हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बताने जा रही हूँ गुड़ की गोलियाँ, जो कि खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी दवा है। मेरे भी बहुत खांसी हो रही थी, लेकिन मैंने गुड़ की गोलियों का यूज़ किया और घर में भी सबको हो रही थी, तो गुड़ की गोलियों से खांसी ठीक हो गई। और मैंने किसी को दी थी, उसको भी, उसके बेटे को थी तो उसको भी ठीक हो गई है। तो उसने मुझे बताया कि मेरे को गोलियाँ और बना के दो, तो आज मैं उसी के लिए बनाने जा रही हूँ। तो मैंने सोचा इसका आपको भी शेयर करूं आपके साथ, ताकि आप भी ये बनाना सीख सकें और अपने घर में यूज़ कर सकें। देखिए, पहले मैंने गैस को ऑन किया है और इसके ऊपर एक कढ़ाई या फ्राई पैन, आप जो भी चाहे रख सकते हैं। और इसमें गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने तोड़ लिया है। जितने छोटे टुकड़े करेंगे उतना ही अच्छा है, क्योंकि फिर इसको पिघलने में समय नहीं लगेगा। इसको हमने गुड़ को थोड़ा सा मेल्ट करना है। अभी थोड़ा सा गैस को सिम कर देंगे, ताकि ये चिपके नहीं, आसानी से ये मेल्ट हो जाए। ये गुड़ की गोलियाँ खांसी में एक रामबाण दवा है। जब भी खांसी कभी उठे तभी एक गोली इसको मुंह में रख के चूस लें, आपको बहुत ही आराम मिलेगा खांसी में। और इसको बनाना भी कोई मुश्किल नहीं है। ये मैंने 1 पाव गुड़ लिया है। ये अभी पिघल रहा है, इसको पिघलने देते हैं। तब तक मैं इसमें डालने के लिए सामान निकालती हूँ। एक पाव गुड़ में मैंने 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, 1/4 चम्मच सौंठ का पाउडर लिया है, 1/4 चम्मच दालचीनी का पाउडर लिया है, 1/4 चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है, और थोड़ी सी अजवाइन ली है 1/4 चम्मच, और थोड़ा सा मैंने काला नमक या सेंधा नमक, आप जो भी डालना चाहें वो डाल सकते हैं। ये मैंने सेंधा नमक लिया है 1/4 चम्मच से कुछ ज़्यादा। ये देखिए, हमारा गुड़ मेल्ट हो गया है, देख सकते हैं। और मैंने जो भी अभी चीज़ें ली थी वो सब इसमें डाल दूंगी। और 1 चम्मच हमने घी, देसी घी भी डालना है। देसी घी से ये गोलियाँ सॉफ्ट बनेंगी, चिपकेंगी नहीं, और गले में भी घी से आराम मिलेगा। बस इसको ज़्यादा नहीं पकाना हमें, बस घी को मेल्ट होने देते हैं। अब इसमें बबल उठने शुरू हो गए हैं। बबल उठने शुरू होते ही हमें गैस बंद कर देना है। ज़्यादा पकाएंगे तो कड़क हो जाएगा गुड़। ये हमारे बबल उठने शुरू हो गए हैं, तो हमने गैस को बंद कर दिया है। और अब इसको ठंडा होने देते हैं, उसके बाद बताएंगे क्या करना है। ये देखिए, मैंने सारी गोलियां बना ली हैं इस तरह से। आप भी बनाइए और खाइए, और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि आपको ये दवा कैसी लगी। और चलिए, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। और इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले। और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताया कीजिए, ताकि मेरे को मोटिवेशनल मिलता है। आपकी कमेंट करने से मेरे को बहुत अच्छा लगता है। चलिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए राधे राधे।